मार रहे फर्राटे, अधिकारी मार रहे हैं फर्राटे। आपको बता दें कि जनपद पंचायत बैडन के अंतर्गत ग्राम पंचायत पिपरा कुरंद उर्ती गादो पानी के वेण नदी से ट्रैक्टर द्वारा अवैध रूप से लेद का उत्खनन एवं परिवहन अम्बाली केश्वर जायसवाल सरपंच उर्ती और आरकेटीसी कंपनी द्वारा किया जा रहा है, जो स्थानीय पुलिस प्रशासन और खनिज अधिकारियों की साठगांठ से रेत माफिया सक्रिय है। दिन हो या रात 24 घंटे इसी तरह पूरे जिले में ट्रैक्टर फर्राटे मार रहे हैं और जिम्मेदार अधिकारी रामायण चौपाई में मदमस्त है। ग्रामीण इन कंपनियों से और रेत माफिया जिला प्रशासन से काफी परेशान।